So, Professor R.K. Mittal, thanks a lot for your time you have given, and welcome on your PDSL. Yeah, thank you for inviting me for this interview at YourPedia. It's great platform. I have seen some videos and it's gave good exposure to students, I think. Okay. Good. So, Professor Mittal, you are doing marvelous work in many areas of research, and my interaction will be related to that. आपने बहुत yes. अच्छा एक्टिविटीज किया है सर. माइक्रो मशीनिंग डोमेन के अंदर बहुत प्रिसीजन मशीन्स बनाई हैं, दैट इज वेरी गुड. एंड रिसेंटली जो फर्स्ट एवर रिसर्च एंड डेवलपमेंट फेयर हुआ था सर आईटी दिल्ली में 14-15 अक्टूबर को, उसमें वन ऑफ योर प्रोजेक्ट्स अल्ट्रा हाई स्पीड माइक्रो मशीनिंग सेंटर वॉज ऑल्सो डिस्प्लेड. सो माई इंटरेक्शन विल बी रिलेटेड टू दैट पर्टिकुलर थिंग ओनली सर. एंड आई एम वेरी श्योर ये जो इंटरेक्शन होगा दैट विल वेरी हेल्पफुल टू सो मेनी स्टूडेंट्स and also industry yes. people, those who are looking for working in this particular area. So I have collected some of the interaction points for the discussion today. If you allow me, I can start now our interaction, sir. Yeah, yeah. Okay. Sure. So my first interaction point is related to your academic journey, your academic background. Professor Mittal, you did your dual degree program from very prestigious IIT Bombay in 2005. So I want to ask about this particular course, a dual degree course, and why somebody will take dual degree instead of graduation first. So what was there in your mind that time? Yeah, so thank you for giving this opportunity again. And I just want to say that at that time, maybe so many students don't know about what to do in future, or maybe means nobody knows what right. will happen in future, or at that time I also don't know what to do. Yes. So I was looking, is my dream, you can say, is by engineering or civil services. Okay. So both was in my mind. Okay. Other than that, I don't know about the research at that time. Okay. So we heard that aeronautical engineering, about aeronautical engineering, but other I don't know what to do at that time. Okay. But when I got selected in JE, so I got this around 800 rank. So I put my preference to mechanical engineering or above, means electrical engineering and computer science. But at 800 rank at that time, there are 7 IITs only. So I got this dual degree program, means in mechanical engineering, I got this dual degree program in mechanical engineering at IIT Bombay. So this was actually 5-year course, and this you will get both BTech and MTech degree. And difference between BTech and dual degree is that you will do 4-year course, and means 4-year courses relevant to BTech in 4-year four-year BTech course. But in five-year dual degree course, you do one research project in last year. Right. So you will be associated with some faculty, you will do work independently, and you will you do research and you publish papers and other thing. Okay. So fortunately, maybe this I got lucky that I got this dual degree, and my interest grew towards the research in final year. Okay. Not before that year, I was like just BTech guy. Okay. So then I was in contact with Professor Ramesh Singh before the project. So I got this project. This project was a sponsored project given by BARC. Mm-hmm. In this, we are making a machine to use a quartz hard material. So they want this thing in some reactors. So we made this machine. I did some mathematical work, mathematical modeling and experimental work. And conference papers I have published during my dual degree. And at that time, I also got a chance to visit USA, some prestigious conference. So ab ye hota hai ki, I am from Bharatpur, Rajasthan. So hum to sochte nahi ki kabhi US jayenge ya fir us time pe, 2005-10 mein. Sahi baat hai. To wo ab aisa laga ki, फिर थोड़ा सा आया कि बिकॉज ऑफ रिसर्च आई एम गोइंग यूएस. ओके. सो दैट्स द थिंग. सो आफ्टर दैट या सो आफ्टर दैट आई पब्लिश्ड अ जनरल पेपर इन वेरी गुड जर्नल. सो
that is the means you can say motivation point to for research. अच्छा प्रोफेसर मित्तल, आपने मेरे ख्याल से डुअल डिग्री के बाद आपने अपना करियर जो स्टार्ट किया वो पब्लिक सेक्टर से स्टार्ट किया था सर। आप चार साल तक आपने पब्लिक सेक्टर में जॉब भी किया, उसके बाद आपने पीएचडी किया और फिर आप एकेडमिक लाइफ की तरफ आ गए। तो सर मैं जानना चाहूंगा कि आपका ऐसा पब्लिक सेक्टर में चार साल के आपके एक्सपीरियंस में कब आपको ऐसा लगा कि अभी आपको एकेडमिक लाइफ में अपना करियर परस्यू करना है? सो जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि डुअल डिग्री प्रोग्राम के दौरान ही मेरा कि थोड़ा सा इंटरेस्ट रिसर्च की तरफ हो गया था। लाइट इज ओके? हाँ इट्स ओके सर। तो हाँ, सो माय इंटरेस्ट थोड़ा सा मतलब इंटरेस्ट मेरा रिसर्च की तरफ चला गया था। तो एट दैट टाइम आल्सो प्रोफेसर रमेश सिंह टोल्ड मी दैट डोंट गो टू फॉर जॉब, यू स्टे हियर, यू विल गेट पीएचडी इन 4-5 ईयर्स, देन यू विल गेट फैकल्टी जॉब। बट फिर वही था कि ऐसा ना हो कि हम सोचें कि एक रिग्रेट ना हो कि एक डिसीजन मैंने ले लिया और मैं पीएचडी के लिए रुक गया, जॉब नहीं किया मैंने। तो मैं जस्ट ये था कि मुझे चेक करना था कि व्हाट इज द इंडस्ट्री लाइफ। तो अब एक पैसा भी मिलता है, अब पीएचडी में उस टाइम 8,000 स्टाइपेंड था, 6,000-8,000 अराउंड दैट, और जॉब में मुझे 60,000 मिल रहा था। तो एक वो भी था, तो मैंने सोचा कि जाके एक बार देख के आओ कि कैसा मतलब एनवायरनमेंट रहता है, और देन आई विल गो मींस फॉर पीएचडी एनी टाइम आई कैन गो, बिकॉज़ आई हैव एमटेक डिग्री, तो एग्जाम ज्यादा इतना मतलब प्रॉब्लम नहीं होती। तो देन आई वेंट टू मींस जॉब फॉर दिस बीएचईएल हरिद्वार, एंड एट दैट टाइम आल्सो आई वर्क हार्ड इन बीएचईएल। So I was in manufacturing field at that time, means in BHEL. I was working on designing of flow path. So we in flow paths we make blades, different kind of blades, HP turbine, LP turbine, media, those turbines, intermediate turbines. So and I was also working on shop floor, means to see the manufacturing of these blades or assembly. And I went to several sites. पावर प्लांट साइड, सो मतलब शायद एट मतलब मेरे जो साथ के लोग थे उनमें शायद सबसे ज्यादा मैं ही पावर प्लांट साइड साइड पे था। क्योंकि क्या होता था कि कोई भी काम होता था रिंकू को भेज दीजिए, ऐसा होता था, क्योंकि मैं ऑलवेज रेडी रेडी। ठीक है, वो साइट पे जितना सीखने को मिलता है आई थिंक यू विल नॉट सी ऑन कंप्यूटर, राइट सर? ये मतलब मेरा वो था। और यू विल नो सो मेनी पर्सन कस्टमर्स वाइज, मतलब आपको इतने लोग मिलेंगे डिफरेंट फील्ड के, और आपको मतलब आई वॉज नॉट इन सिविल बट आई नो थिंग्स ऑफ सिविल्स इन मींस बीएचईएल पावर प्लांट। सो ये था, और फिर ये भी मुझे पता पड़ा कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स है इंडस्ट्रीज में, बिकॉज एक रिसर्च वाली फील्ड है, सो वी हैव सम क्राइटेरियाज, वी डोंट चेंज दोस थिंग्स। अगर थोड़ा सा भी चेंज करेंगे तो वी विल टॉक टू सम कंसल्टेंट, we don't have that capability in our institutions, you can say. So एक ये है industry और academia में बहुत gap है, और मुझे लगता है कि थोड़ा सा मुझे लगा कि I learned so many things there. मुझे लगता है कि manufacturing का जितना मैंने BTech MTech में नहीं सीखा था उतना शायद मैं BHL में सीखा हूँ। अच्छा professor, I've seen different muscles. आपके इसी answer से एक और question sir यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा कि normally जब students masters कर लेते हैं, MTech उनका complete हो जाता है, और उन्होंने ये डिसाइड किया होता है कि हमें एकेडमिक्स में जाना है या पीएचडी करना है या टीचिंग में जाना है, कुछ बच्चे क्लियर होते हैं उस चीज के लिए, लेकिन सर कहीं ना कहीं उनके दिमाग में ये भी कंफ्यूजन होता है, जैसा आपने बताया कि ऐसा पहले इंडस्ट्री जाया जाए और इंडस्ट्री की लाइफ देखी जाए, और कैपेबल बच्चे होते हैं तो उनको अपॉर्चुनिटीज भी बहुत सी होती हैं, जैसे आप जानते हैं आज गेट एग्जाम के थ्रू वगैरह जो जो IITs में बच्चा जाता है उसके पास ये ऑप्शंस भी रहती हैं। सो आपसे मैं जानना चाहूंगा सर कि कितना रेलिवेंट है, अगर आप पीछे मुड़ के देखेंगे अपना जर्नी तो कितना रेलिवेंट है, और कैसे ये डिसीजन लेना चाहिए कि अगर आपको पीएचडी भी करनी है, टीचिंग में आना भी है, तो क्या आपको इंडस्ट्रियल एक्सपोजर लेना चाहिए या आपको डायरेक्ट पीएचडी में कर चले जाना चाहिए? आप क्या एडवाइस करेंगे ऐसे स्टूडेंट्स को? तो मे बी मैं ये बोलूंगा कि आज के टाइम में ना आपके पास मतलब बहुत रिसोर्सेज हैं टू नो एवरीथिंग। आपको मतलब जैसे कि आपकी वेबसाइट है, सो बहुत सारे वीडियोज हैं, यू विल लर्न सो मेनी थिंग्स, और अभी फैकल्टीज भी आजकल मतलब
आपको अपना एक्सपीरियंस बताते हैं। पहले हमारे टाइम पे यूट्यूब तो मतलब हाँ, ये नहीं बहुत था मिनिमल रीच था उसका, राइट सर। तो अभी क्या लोगों के पास ऑप्शंस बहुत हैं और अब ये डिसाइड हो भी जाता है, मतलब हमारे टाइम पे मे बी डिसाइड नहीं होता है हाँ जी आजकल। मतलब मैं जैसे कि आई वॉज डूइंग PhD, तो उस टाइम पे कुछ स्टूडेंट्स थे बीटेक के, तो दे आर चेंजिंग देयर ब्रांच मीन्स टू डुअल डिग्री, फ्रॉम बीटेक टू डुअल डिग्री। मीन्स ऐसा पहले ऑप्शन नहीं था हमारे टाइम पे, बट अभी उन्होंने ऑप्शन चेंज कर दिया कि इफ दे वांट दे कैन चेंज इन थर्ड ईयर। तो अब उनको पता पड़ जाता है कि हाँ हमें ये करना है। अभी पहले आप मतलब मे बी हमारे टाइम पे, मैं बताता हूँ कि हम केवल 1 साल थर्ड ईयर में वो आपका इंटर्नशिप ट्रेनिंग करते थे। आजकल बच्चे आप देखो हर सेमेस्टर में जा रहे हैं, मतलब तो वो अब चेंज हो गया। आप लोगों को पता है कि मेरी प्रायोरिटी क्या है, तो शुरू से ही लोग इंक्लाइंड हो जाते हैं कि नहीं मुझे इस फील्ड में जाना है, मुझे फाइनेंशियल में जाना है, मुझे कंसल्टेंसी में जाना है। तो आई थिंक अभी मुझे नहीं लग रहा उतना मतलब फर्क पड़ता भी है लोगों को। जिसको पैसा कमाना है वो सीधे जॉब करेगा, जिसको रिसर्च में जाना है वो वहां जाएगा। मैं मतलब मेरा अभी ये सोचना हो गया मतलब है, सारी ऑप्शंस और ओपन आजकल हैं। लोग, और जिसको स्टार्टअप करना होता है वो भी आजकल फर्स्ट ईयर से ही स्टार्ट कर देते हैं। तो राइट अभी सर, बहुत चेंज हो गया, हमारे टाइम पे बिल्कुल तो स्टार्टअप का कंसेप्ट ही नहीं था। सही। मतलब कोई एक फॉर्मूला नहीं है, जैसे से जिसकी रिक्वायरमेंट है और यस जैसे से अपॉर्चुनिटीज है। और आपने रिक्वायरमेंट, बहुत सही बताया सर कि स्टूडेंट्स के पास अब रोल मॉडल भी हैं और इंफॉर्मेशन रिवॉल्यूशन है, तो नॉलेज है, इंफॉर्मेशन उनके पास है। नॉलेज। प्रोफेसर मित्तल, आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्सपोजर रहा है रिसर्च का इन IIC बेंगलोर। आपने वहां पे सर्व किया है एज अ DST इंस्पायर फैकल्टी इन IIC बेंगलोर। सो इसके बारे में सर हम आपसे जानना चाहेंगे, ये क्या होता है DST इंस्पायर फैकल्टी लगना IIC बेंगलोर में, एंड हाउ इट इज डिफरेंट फ्रॉम द रेगुलर फैकल्टी अपॉइंटमेंट जो होता है, उससे ये कैसे अलग है सर? तो ये तो इसके बारे में बताता हूँ, इसके पीछे भी एक हिस्ट्री है थोड़ी सी। जो इंस्पायर फैकल्टी फेलोशिप होता है, इस गिवन बाई इस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फेलोशिप, और ये DST के द्वारा है। तो इसमें क्या होता है कि आपको ड्यूरिंग PhD मींस इफ यू आर अबाउट टू फिनिश योर PhD और यू हैव फिनिश्ड योर PhD, यू अप्लाई फॉर दिस पोजिशन, दिस फेलोशिप। सो दिस फेलोशिप, इसमें क्या होता है, आपको शॉर्टलिस्टिंग करते हैं फर्स्ट टाइम। शॉर्ट लिस्टिंग के बाद एक इंटरव्यू होता है। सो इट्स मतलब ये बोल सकते हो कि आप अगर 600 लोग अप्लाई कर रहे हैं तो आउट ऑफ 600 दे विल टेक ओनली 60 पीपल, मींस दे विल सेलेक्ट 60 पीपल इन शॉर्ट लिस्टिंग, देन आउट ऑफ 60 दे विल सेलेक्ट ओनली 10 और 12 पीपल इन इंजीनियरिंग फील्ड। दे आर डिफरेंट फील्ड बट इंजीनियरिंग, तो लाइफ साइंस फील्ड एंड साइंस फील्ड, दे आर डिफरेंट फील्ड। सो आई एम टेलिंग अबाउट ओनली इंजीनियरिंग फील्ड, तो दे विल टेक ओनली 10 यू कैन से फेलोज फॉर दिस। सो इफ यू आर अबाउट टू योर PhD यू कैन अप्लाई। सो आई हैव अप्लाइड दिस इन सितंबर 2019 एंड आई डिफेंडेड माई थीस इन नवंबर 2019। सो आई वॉज कॉल्ड फॉर इंटरव्यू इन दिसंबर, बट ड्यूरिंग दिस टाइम आई गॉट ए पोस्ट डॉक इन फ्रांस एंड आई वॉज गोइंग टू देयर इन अप्रैल 2020, बट बिफोर दैट कोविड हैपन्स इन मीन्स फरवरी इन फ्रांस और समवेयर मीन्स इन यूरोप, यू कैन से होल यूरोप, बट इन इंडिया इट केम इन मार्च। बट अब वही हो गया कि मुझे भी नहीं जाना था कि कोविड के टाइम में तो मैं भी नहीं जाऊंगा, और वहां पर भी प्रोजेक्ट कैंसिल हो गए थे ऑब्वियसली, बहुत सारे प्रॉब्लम। तो मुझे लगा कि यहाँ पे भी ये फैकल्टी मतलब ये फेलोशिप थी तो इसका रिजल्ट नहीं आया था, तो मुझे लगा कि ये भी कैंसिल होगी ड्यू टू फंड क्रंच और ऐसा। पर आई मीन्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज नॉट डन एनीथिंग टू दीज फंड्स एंड दे मीन्स द रिजल्ट केम इन मई 2020। सो देन मीन्स सो आफ्टर दैट वेन यू सेलेक्टेड सेलेक्ट वेन यू आर सेलेक्टेड इन दिस फेलोशिप, देन यू अप्लाई टू इंस्टीट्यूट्स सो दैट दे कैन टेक यू अच्छा, एज ए फैकल्टी, एज ए ओके। इंस्पायर फैकल्टी। सो आई हैव अप्लाइड टू मीन्स ऑल IITs, नो मीन्स ओल्ड IITs एंड IISc। सो आई वॉज कॉल्ड फ्रॉम आई वॉज कॉल्ड बाई IISc बेंगलोर एंड IIT मद्रास। सो बोथ मीन्स बोथ इंस्टीट्यूट्स हैव टेकन माई प्रेजेंट मीन्स आई हैव गिवन माई प्रेजेंटेशन। सो इट्स सेम एज फैकल्टी प्रेजेंटेशन, ओके, इट्स नॉट लाइक फेलोशिप मीन्स स्टूडेंट नहीं है। प्रेजेंटेशन और पोस्ट डॉक प्रेजेंटेशन।
It is means all the faculty will come there okay and they will grill you and they हम्म will ask any question हम्म or मतलब same as faculty. ओके So when you selected, they will give you offer letter. You join this institute. So in this means in this fellowship, you will get a handsome salary, 1.25 lakh per year, ओके which is around assistant means I am not getting that this time. ओके Means I am permanent faculty, but I am not getting 1.25 lakh right per now. Month sir right per month. Okay. And other than that, you will get 7 lakh per year for your research. Okay. So you can buy equipment, consumables, you can have a project staff for your research work. So this fellowship is for 5 years. So you will get 7 lakh per year, means 7 lakh per year annually for five years. So total 35 lakhs you will get for research project and salary that 1.25 lakh per month you will get in this field. So that is all. You can teach the students there if institute allow. You can have M.Tech students, PhD students. It depends on the institute. And during that time, you can also apply to institutes. Or if you have good performance, then maybe host institute can take you as a regular faculty. So it happens for so many faculties. I have heard about that though. But you can also apply to other institutes. And if you get a permanent position, you can take your equipment to your other institute, means another institute. Okay. So that is only in IC only, sir, yeah, or baki IITs garh mein bhi hota hai, sir? नहीं नहीं कहीं भी आप कहीं भी नॉट आईआईटी यू कैन अप्लाई एनीवेयर कहीं भी आपको फेलोशिप मिलेगी. तो आप किसी भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में जाओगे तो आपको क्या है कि सैलरी गवर्नमेंट देगी. इफ यू ज्वाइन प्राइवेट इंस्टीट्यूट तब आपको क्या होगा कि कुछ उसमें क्राइटेरियाज हैं कि आधा इंस्टीट्यूट देगा या सैलरी कुछ देगा या सब कुछ. बट इट्स यू कैन ज्वाइन एनी इंस्टीट्यूट लैब्स मींस एनी सीआईएसआर लैब और अदर थिंग्स इट्स ओपन टू यू. Okay, wonderful. So that means you have already taken Inspire Fellowship. आप उसको लेके हम कहीं पे भी जाके वहाँ पे serve कर सकते हैं. Yes, yes. Now, Professor Mittal, I'm coming to the very, very important topic of our discussion today. That is related to your project, sir, जो अभी IIT Delhi में present वहाँ पे हुआ था. Ultra High Speed Micro Machining Center. Sir, this project, I want you to tell us about this project. This is a very, very important project. There are so many non-conventional machining processes available to us, like EDM, ultrasonic machining, laser beam, electronic beam machining we talk about. And you have made something which is called a milling process, milling center you have made, milling machine. So, and the resolution and accuracy, these two things, if we see, that is the most attractive feature of your machine, sir. Jo resolution aapki machine mein provide ho raha hai, that is something which is comparable to unconventional machining processes. So, main request karunga aapse, sir, ki aap is machine ke bare mein hume thoda sa elaborate karke bataein. Haan, to actually, agar hum compare karein other non-conventional machining process se, right, so like EDM, so if you compare with other non-conventional machining process, there are difference in micro milling or other conventional process in terms of geometry or material. So other process like EDM or you can say means EDM. In EDM, you can use only conductive material. You can machine conductive material or geometry is specific. So you cannot use it for any geometry. You will get sharp corners. Right. And same is in USM, ultrasonic machining process. Right. So you will not get sharp corner and you are using fluid. So both in both process, you will use fluid. So those can be environment hazardous or something. Other than that, if you consider other process like laser beam or electron beam, so laser beam also it is material specific. So you cannot use it for transparent material. So there are different lasers for transparent or you can say reflective material are there. So you cannot use laser. And electron beam machining also, it's means you can use it for different any material, but the cost is very high for electron beam, laser beam, EDM. These are very expensive equipments. And some like laser beam and electron beam, they requires
clean room facilities. Those are very expensive. Mm-hmm. So if we say, if we compare these non-conventional methods with our micro milling, so micro milling can be used for any kind of material. You can use soft material, hard to difficult to cut material like titanium alloy, nickel alloy, and we have also cut tungsten material. So there are different materials you can use it for, and there also you can make complex 3D geometries. So you can make a sphere if you have 5-axis machine. So we have only 3-axis, but if you have 5-axis, you can make a sphere, you can make cone, you can make prisms, you can make undercut, so you can make anything. So that is called, means you can make complex geometry. Okay. So this is the benefit over the other process, if you say in terms of geometry, in terms of cost, in terms of materials. Okay. So these, that's, I can say that our electro, this micro milling process is good, but somewhere you have to use non-conventional, means our process will not work. So, but it's material specific and geometric specific. Wonderful. These are the features. Yes. So by resolution wise or accuracy wise, so non-conventional means you are playing with the some micron accuracy level. So if you are working in some micron accuracy level, if you are cutting the material which requires, which the tolerances are in microns, so requirement of accuracy and precision and resolution of the machine should be in micron, or means some micron, you can say less than micron. So that's why means that is our, you can say, machine which has accuracy and precision. So this is the, this is about the resolution and as compared to other non-conventional machines. So Professor Mittal, also I want to ask you about the process capability jo aapka machine hai sir, uski process capability, and ye kitna precision offer karti hai machine, और एरियाज ऑफ एप्लीकेशन इस मशीन के क्या हैं सर? ओके, सो एज आई हैव, मैंने आपको बताया कि नॉन कन्वेंशनल मशीन प्रोसेस में थोड़ा ज्योमेट्री का इश्यू है और मटेरियल रिलेटेड इश्यूज हैं, सो वी कैन नॉट यूज दिस प्रोसेस. सो अब क्या होता है कि जो अपना, आई विल टेल इन हिंदी एक्चुअली. सो क्या होता है कि व्हेन वी यू, जब हम माइक्रो टूल यूज करते हैं, तो माइक्रो टूल आपके होते हैं अराउंड 10 माइक्रोन टू अप टू 500 माइक्रोन. सो अगर 10 माइक्रोन का टूल आप यूज कर रहे हो, तो आप सोचो कि उसका स्टिफनेस कितना होगा. मतलब स्टिफनेस ऐसा होगा कि अगर आप उस पर 1 न्यूटन का भी फोर्स लगा, वो टूट जाएगा. तो ये एक चैलेंज था एक्चुअली, हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज था. तो इसके लिए हमने एक सॉल्यूशन निकाला था कि हम अगर फोर्सेस कम कर दें टूल पे, तो आपका स्टिफनेस का प्रॉब्लम कम हो जाएगा. तो आप फोर्स कैसे कम करें, तो फोर्स कम करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, इसमें हाई स्पीड स्पिंडल यूज कर रहे हैं. तो आप सेम फीड पे, फीड मींस फीड पर रेवोल्यूशन आप चेंज कर दोगे, मतलब फीड पर रेवोल्यूशन कम हो जाएगा, स्पीड बढ़ा दोगे, तो आपका फीड एमएम पर सेकंड तो वही रहेगा, लीन स्पीड वही रहेगी, लेकिन आप स्पीड बढ़ा रहे हो और चिप लोड कम कर रहे हो. चिप लोड कम कर दिया तो फोर्स कम हो जाएगा. सो दैट्स व्हाई वी आर यूजिंग हाई स्पीड स्पिंडल. तो हमारा एक ये कंसेप्ट था इसमें. फिर सेकंड प्रॉब्लम इसमें होती है प्रिसीजन और एक्यूरेसी की. तो अगर आप इंडिया में देखोगे, तो इंडिया में मुझे मतलब लगता है कि अभी कोई स्टेजेस बनाता नहीं है जो कि 1 माइक्रोन एक्यूरेसी की भी हो. मतलब जितना मेरा अभी तक एक्सपीरियंस है, मे बी दे आर फॉरेन प्लेयर्स, बट हाँ जितना मेरा एक्सपीरियंस है. तो एक वो प्रॉब्लम थी कि अब हाई एक्यूरेसी स्टेज कहाँ से लें, और कौन सा स्टेज सेलेक्ट करें, कितनी एक्यूरेसी चाहिए. सो दैट वी हैव सेलेक्टेड. सो देयर इज वन कंपनी इन यूएसए, एरोटेक. सो वी बॉट स्टेजेस फ्रॉम देम. और क्योंकि स्टेज या इंडिया में कोई बनाता नहीं है, तो अगर हम बनाने लगेंगे तो बहुत टाइम लगेगा हमें. राइट नाउ वी आर वर्किंग ऑन दोज. तो हम अपना स्टेज खुद का बनाने की ट्राई कर रहे हैं, और मे बी बन जाएगा शायद इस साल तक. बट अब वो है कि अभी हमने वहां पे, मतलब पहले हमने उस टाइम वहां से सेलेक्ट किया. तो सेकंड ये इश्यू था प्रिसीजन ऑफ स्टेजेस और यू कैन से मूवमेंट. तो ये हमने सॉल्व किया. थर्ड स्टेज था आपका वाइब्रेशन, जो कि आप क्वेश्चन में है कि आउटसाइड वाइब्रेशन होते हैं, ग्राउंड वाइब्रेशन होते हैं, और वाइब्रेशन ड्यूरिंग मशीनिंग भी होता है. आप जब मशीनिंग करते हो, तो मशीनिंग में एक चैटर वर्ड होता है, अगर आपने सुना हो, तो चैटर में वाइब्रेशन होते हैं.
तो वो भी हमें डैम्प करने हैं, तो वो आपका डिपेंड करता है आपके मशीन टूल स्ट्रक्चर पे। तो अगर मशीन टूल स्ट्रक्चर डैम्प होगा आपका, मतलब डैम्प मींस इफ यू इंक्रीज हाई डैम्पिंग मटेरियल, इफ यू गेट द हाई डैम्पिंग मटेरियल यू विल रिड्यूस द वाइब्रेशन। सो इसके लिए हम ग्रेनाइट यूज कर रहे हैं। तो हमने डिफरेंट और मटेरियल के बाद देन यू सेलेक्ट द कॉन्फिगरेशन ऑफ द स्ट्रक्चर, कैसा स्ट्रक्चर लेना, बीम लेना है, रिब्स लेना है। सो वो हमने एक एनालिसिस की थी, उसमें हमने रिब्स लगाए थे और मतलब बहुत सारे चार पांच कॉन्फिगरेशन थे एंड हमने FEM एनालिसिस की, देन वी हैव सेलेक्टेड द थिंग। तो आफ्टर दैट मींस देयर आर अ लॉट ऑफ स्मॉल स्मॉल थिंग्स, वी सॉर्टेड देम आउट एंड वी मेड दिस मशीन एंड वी मींस इफ आई से दैट दिस इज द फर्स्ट सिस्टम डेवलप्ड इन इंडिया व्हिच हैज सच काइंड ऑफ एक्यूरेसी एंड वी आर यूजिंग इट फॉर 10 इयर्स। So, we have abused this machine. Okay. Really, मतलब हमने इसको literally हमने इस पे टंगस्टन भी काटा है, हमने सेरामिक भी काटा है। मतलब कोई भी हमारे पास आता है कि सर ये इसमें एक स्लॉट बनाना है, सेरामिक है लाओ, तो हम करते हैं। मशीन रुकती है, बहुत बार रुक जाती है, ऐसा होता है कि मशीन स्टॉप हो गई क्योंकि बिकॉज देयर इज सम लिमिटेशन ऑफ फोर्स एंड टॉर्क ऑफ स्पिंडल, पर हमें नहीं पता होता, बट हमें इससे आइडिया लग गया कि हाँ अब हम क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते। तो हमने जो 10 साल तक उस मशीन को यूज किया, यस, सो दैट इज द थिंग। सो वी नो द प्रोसेस कैपेबिलिटी ऑफ दिस मशीन कि देयर इज नो वाइब्रेशन, वी हैव द एक्यूरेसी। सो इफ वी गो मींस द स्टेजेस एक्यूरेसी, सो वी आर यूजिंग एक्स वाई स्टेजेस विद 1 माइक्रोन एक्यूरेसी एंड 0.5 माइक्रोन रेजोल्यूशन। दीज आर सिंपल बॉल स्क्रू स्टेजेस एंड जेड स्टेज हैज 5 नैनोमीटर रेजोल्यूशन एंड 0.3 माइक्रोन एक्यूरेसी। इट इज अ लीनियर मोटर, यू कैन से लीनियर मोटर ड्राइव, सो इट बैलेंस, देयर इज टू न्यूमेटिकल, यू कैन से इट बैलेंस बाय सम न्यूमेटिक सिलेंडर्स व्हिच कैन होल्ड द डेड वेट ऑफ स्पिंडल। एंड व्हाई वी आर नॉट यूजिंग दैट मच एक्यूरेसी इन एक्स वाई, because if you do milling, drilling or turning operation, there will be higher forces in x y and z has normal forces in drilling, there will be some forces, but in x y there is higher forces, so that's why we are using less resolution in x y stage. But we can use same as z stages in x and y, but you cannot do milling, micro milling, so that's why we have selected these x y. प्रोफेसर मित्र, आपने मेरा जो नेक्स्ट क्वेश्चन था उसका कुछ पार्ट तो आपने आंसर कर दिया सर, लेकिन स्टिल आई विल आस्क यू सम पार्ट बिकॉज़ आई फील दैट वहां पे थोड़ा सा एलैबोरेशन रिक्वायर्ड है। आपने बताया कि यू हैव अचीव्ड डायनेमिक स्टेबिलिटी बाय यूजिंग ग्रेनाइट एज अ मटेरियल फॉर स्ट्रक्चर्स। आपने ग्रेनाइट मटेरियल का बात किया सर कि ग्रेनाइट मटेरियल आपने यूज किया, और आपने और भी मटेरियल का बात किया, सिरामिक्स वगैरह, बट आई वॉन्ट टू आस्क यू दैट अमंग ऑल द अदर मटेरियल्स विच यू हैव यूज्ड फॉर डिजाइनिंग एंड टेस्टिंग ऑफ योर दिस सेंटर, मशीनिंग सेंटर, और आपने काफी ज्यादा इलेबोरेटिवली इसको टेस्टिंग किया, वाई फाइनली यू डिसाइडेड टू गो फॉर ग्रेनाइट ओवर अदर मेटल्स विच वी नॉर्मली सी? और जैसे आपने देखा कि सर सिरामिक्स वगैरह बहुत इंडस्ट्रियली यूजफुल मटेरियल है, तो आपने ग्रेनाइट को ही सर फाइनली क्यों उसमें किया? Yes. So in last question, I think I could not, I did not answer of that major area of applications of the machine. Okay. So this machine can be used for wide range of materials like ceramic, means from ceramic is very hard. I have made a hole of 0.5 micron, 0.5 mm in ceramic, which is very hard. And this means you can use this machine or this process for defense industries, biomedical industries, jewelry, watch, and electronics industries, semiconductor industries, mold industries. You can make a micro mold. So that is the means you can say wide range, wide means major areas of this machine. Right. So I will tell you the answer of the next question. So I have written these materials actually. Okay. Yeah. So we used granite. So we have selected several materials like granite, polymer concrete, cast iron, alumina ceramic, and Invar. So we have done these analyses. Okay. So generally, currently in conventional machines or big machines, CNC machines, they use cast iron.
So yeah, generally they use cast iron because it you can machine it easily. Mm. But they some machines use the mm. bed of granite mm. to reduce the vibration. Mm-hmm. And I have seen some industry they are using polymer concrete in the place of grain this cast iron also. But what is the problem with other materials? If we see, so this polymer concrete and cast iron has high thermal coefficient of expansion. Okay, so because of this, if you change the temperature very minute, it will change your accuracy or your dimensions. So in big machines you can use it, but in micro machine, if I change the temperature from 20 to 30 degree centigrade, it will change the dimension, or it will there will be some inaccuracies because we are playing at micron level. Okay, so that is the thing. We don't want to use polymer concrete and cast iron. Then alumina, ceramic and Invar, they have low thermal coefficient of expansion as compared to granite and other materials, but these are very expensive material and also difficult to machine. Okay, and has low damping as compared to other material. So that's why we don't go for these materials. And granite has low thermal of coefficients, low thermal coefficient of expansion as compared to polymer concrete and cast iron, and has very high damping as compared to other materials, around 5, or I think I don't know the number, but very high damping. So we chose this, and the granite has less density, so weight is also very less. So that's why we go for it for granite material. ओके प्रोफेसर मित्तल, आपने कुछ इंडस्ट्रीज के नाम लिए जहां पे ये बहुत ज्यादा यूज होती है, डिफेंस से लेके आपने इवन जो हमारे वेरियस इवन और बायोमेडिकल थी आपने बात की, कुछ और इंडस्ट्रीज बताई सर. इनमें सर कितना आपको लगता है कि ऐसी मशीन्स की रिक्वायरमेंट है, और इंडिजिनस मशीन्स जो हैं जो इंडिया में बनती हैं या सेल्फ रिलायंट की हम बात करते हैं. मैं इसलिए क्वेश्चन पूछ रहा हूँ सर कि जब मैं PhD कर रहा था तो हमें IIT दिल्ली में एक मशीन की रिक्वायरमेंट पड़ी थी, जो हम फिर इवेंचुअली HMT वगैरह कंपनीज थी वहां पे CNC ग्राइंडर मशीन की रिक्वायरमेंट पड़ी थी, लेकिन हमें सर ताइवान से मशीन मंगवानी पड़ी थी क्योंकि इंडिया में उन स्पेसिफिकेशंस की मशीन नहीं थी. अब जब आप ये इतनी अच्छी मशीन हम बना रहे हैं यहाँ पे, तो मेरा क्वेश्चन आपसे ये था कि क्या ये इंडस्ट्रीज हमारे लिए हैं, मतलब वी कैन सी देम एज अ प्रोस्पेक्टिव मार्केट फॉर अस, या अभी भी हमारा ओवर डिपेंडेंस अब्रॉड कंट्रीज और कंपनीज के ऊपर ही है? देखो अभी मुझे ऐसा लगता है कि अब तक देखो मार्केट है, बट अब तक नहीं था तो इसीलिए किसी ने देखा नहीं. बट अभी क्या हो रहा है कि अभी लोग आ रहे हैं इधर की साइड. ऐसा नहीं है माइक्रो में लोग काम करते हैं, बट बहुत कम करते हैं, उतना ज्यादा नहीं करते लोग. तो अभी क्या पूरा मैक्रो मशीनिंग है आपका, जो भी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज हैं, दोज आर डूइंग मैक्रो मशीनिंग. और अगर किसी को माइक्रो में करना है तो दे विल ऑफलोड दिस वर्क, बिकॉज मशीनिंग, अब आप देखोगे कि एक मशीन की कॉस्ट करोड़ों में होती है. माइक्रो मशीन अगर खरीदोगे या फिर आप कोई सी मशीन खरीदोगे, नॉट माइक्रो मशीन, मिलिंग रिलेटेड इट EDM और अदर मशीन, दोज आर इन करोड़. सो कोई इन्वेस्ट नहीं करना चाहता भाई. मुझे ऐसा लगता है कि क्यों इन्वेस्ट नहीं किया लोगों ने, क्योंकि लोगों का डिमांड नहीं थी उस टाइम, काम नहीं था. और कोई अगर मान लो कि 2 पीस बनाना चाहता है, उसके लिए अगर 1 करोड़ की मशीन करेगा तो इट्स नॉट मींस वर्थ इट, मतलब नहीं इन्वेस्टमेंट करेगा. सो इसलिए लोग नहीं करते थे. लेकिन अब मैंने देखा है कि हमारे पास काम आते हैं बहुत बार, जैसे कि हमारा थोड़ा सा सर्विसेज में भी हम करते हैं कुछ कुछ काम. तो हमारे पास जैसे काम आता है तो अभी भी लोग प्रोटोटाइप वाला काम करते हैं, सबको प्रोटोटाइप चाहिए, 2 पीस चाहिए, 5 पीस चाहिए, ये रहता है. सो उसके लिए कोई इन्वेस्ट नहीं करता. लेकिन हाँ अभी बढ़ेगी रिक्वायरमेंट, और आई नो दैट पीपल विल लुक इनटू अदर ऑप्शंस, एज नॉट नॉट दे विल लुक, दे डोंट वांट टू लुक इन ताइवान और अदर जर्मन कंपनीज. बट एक मुझे ये भी लगता है कि कि अब तक आप जितने भी माइक्रो मशीनिंग सेंटर देखोगे और जितने भी कंपनियों ने मुझे लग रहा है सेल किए हैं या पर खरीदे, आप EDM में भी देखो, बड़ी बड़ी अच्छी अच्छी मशीन होती हैं, सब इंस्टीट्यूट्स में ही है, सच एज IIT और अदर लैब्स. वो क्योंकि कंपनीज नहीं खरीद सकती, दे कैन नॉट अफोर्ड,
इधर सारा गवर्नमेंट फंडेड इंस्टीट्यूट जितने भी हैं उन्होंने ही खरीदे हैं ये मशीन्स, और वहां पे भी आप देखोगे उसका यूटिलाइजेशन, मतलब मैं ये मान के चलता हूँ, मैंने देखा मतलब यूटिलाइजेशन नहीं है, दे आर लिमिटेड टू ओनली रिसर्च, दे विल मेक चैनल्स होल्स, दे डोंट वांट टू मेक डिफरेंट ज्योमेट्रीज और रिक्वायरमेंट ऑफ इंडस्ट्री, दे विल दे कैन नॉट, और ऑब्वियसली वी कैन नॉट मीन्स रिसर्च इंस्टीट्यूट कैन नॉट फुलफिल द रिक्वायरमेंट ऑफ इंडस्ट्री, दे कैन मेक प्रोटोटाइप बट दे कैन नॉट डू मास प्रोडक्शन फ्रॉम दीज, सो इफ दे वांट मास प्रोडक्शन मीन्स नाउ आई थिंक देर इज ए रिक्वायरमेंट ऑफ मास प्रोडक्शन और मे बी पीपल लुक इन टू अदर ऑप्शन आई थिंक। प्रोफेसर मित्तल, आपका जो रेजोल्यूशन है मशीन का, यू टॉक अबाउट जेड स्टेज इन योर मशीन एंड दैट गिव्स रेजोल्यूशन ऑफ अबाउट 5 नैनोमीटर्स। सो वी जनरली सी सच प्रिसीजन इन सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री ओनली। सो इतने हाई रेजोल्यूशन की सर, एंड आई एम वेरी श्योर इतना रेजोल्यूशन बनाने के लिए बहुत ज्यादा चैलेंजेस भी होते होंगे, इस रेजोल्यूशन की रिक्वायरमेंट है? मतलब व्हाई डू वी नीड सच हाई रेजोल्यूशन? देखो आपका देखो रिक्वायरमेंट, देखो वी आर डूइंग माइक्रो मशीनिंग, ओके, सो माइक्रो मशीनिंग में आपको मतलब कि ये बोलो कि 1 माइक्रोन तो चाहिए ही, अगर मान लो आप 1 माइक्रोन या 2 माइक्रोन की एक्यूरेसी लोगे तो आपका 2 माइक्रोन की एक्यूरेसी मिलेगी, बट आपको चाहिए सब माइक्रोन एक्यूरेसी लेवल पे, ठीक है, सो दैट्स व्हाई मुझे ऐसा लगता है कि हमें कम से कम मिनिमम रिक्वायरमेंट तो 1 माइक्रोन चाहिए, ठीक है, ठीक है। अब क्या होता है, जो आपका रेजोल्यूशन होता है, रेजोल्यूशन इज डिफरेंट देन दी एक्यूरेसी, ओके, तो रेजोल्यूशन इज दी हाउ मच आई कैन गिव टू माय मोटर दैट प्रिसीजन, ओके, दैट रेजोल्यूशन दैट इज द मीन्स इट्स प्रोग्रामेबल, इट्स गिवन बाय सॉफ्टवेयर, इट विल गो टू मोटर, सो मोटर कैन मूव विद 5 नैनोमीटर, बट देर आर लॉट ऑफ कंपोनेंट्स विच आर अटैच टू मोटर, तो जैसे ही आप अटैचमेंट करोगे तो इसकी एक्यूरेसी जिसमें जितनी भी एरर्स होंगी वो सब एम्पलीफाई करेंगी, तो इससे हमें 300 नैनोमीटर मिलता है फाइनली। सो रिक्वायरमेंट ये है कि अगर मतलब आप अगर माइक्रो मशीन बना रहे हो तो उतना रेजोल्यूशन चाहिए, उतनी एक्यूरेसी चाहिए, मीन्स अगर आप ये बोलो कि मैं माइक्रो मशीन बना रहा हूँ और मेरी एक्यूरेसी मशीन की 2 माइक्रोन और 5 माइक्रोन है, तो वो मैं नहीं मानता वो माइक्रो मशीन, ठीक है। एक तो फर्स्ट पॉइंट ये है, सेकेंड पॉइंट ये है कि क्या होता है कि मैं मेरा जो रिसर्च वर्क था वो थोड़ा डायनेमिक्स पे था, माइक्रो मशीनिंग का डायनेमिक्स देखता था मैं, तो उसमें क्या होता है कि आप दैट मींस इन इंडिया नोबडी वर्क्स ऑन डायनेमिक्स, मींस नो पीपल आर वर्किंग, फैकल्टीज आर वर्किंग, बट इन इंडस्ट्री नोबडी केयर्स अबाउट डायनेमिक्स। तो हमारे यहाँ क्या होता है कि मैं आपको एक बात बताता हूँ, जैसे मैं BHEL में था तो मुझे पता है, मैं आई वाज इन, मेरा जनरल ऐसा रहता था कि मैं डिजाइन में तो था लेकिन मैं शॉप फ्लोर पे बहुत रहता था, तो मतलब देखता रहता था मशीन कैसे काम कर रही है और कैसे असेंबली हो रही है, ये मेरा काम था। तो वहां पे क्या होता है, चैटर होती है, तो चैटर में क्या होता है थोड़ा सा नॉइस होती है, मशीन में चैटर हुई, चैटर में नॉइस हुई, तो ऑपरेटर क्या करेगा, डेप्थ हटा दे, डेप्थ कम कर देगा, स्पीड कम कर देगा, दो ऑप्शन है। अब उनको साइंस नहीं पता, बस उनको पता है कि ऐसा होता है तो ऐसा कर सकते, जनरली तो मैंने इसमें जो काम किया है और पीपल हैव डन इन मतलब सो मेनी वर्क ऑन द माइक्रो मशीनिंग, बट आई वाज वर्क इन माइक्रो मशीनिंग, तो इसमें क्या होता है कि आपका एक वी डू सम मैथमेटिकल एनालिसिस बाय यूजिंग दिस यू कैन से नेचुरल फ्रीक्वेंसी स्टिफनेस ऑफ द मशीन एंड यूजिंग सम कटिंग फोर्स कोफिशिएंट्स और सम कटिंग पैरामीटर्स, सो वी ड्रॉ ए कर्व दैट इज कॉल्ड स्टेबिलिटी लोब डायग्राम, सो इन दिस स्टेबिलिटी लोब डायग्राम वी कैन टेक हाइयर डेप्थ ऑफ कट एंड हाइयर स्पीड्स विदाउट चैटर, एंड देयर इज अ पॉसिबिलिटी दैट इफ वी गो लो डेप्थ एंड लो स्पीड एंड देयर विल बी चैटर, सो इन इंडस्ट्रीज मींस पीपल आर यूजिंग सो मच मतलब आउटसाइड ऑफ इंडिया, यहाँ पे आपको मतलब मैं मतलब जितना मेरा इंटरेक्शन है मुझे नहीं लगता कोई करता और कोई करना चाहता, मैं थोड़ा सा मेरा ये सोच रहा हूँ, मैं थोड़ा सा थोड़ा एक्चुअली क्या होता है कि मेरा जो यू यू कैन से मेरा जो रिसर्च वर्क है और अपब्रिंगिंग इन रिसर्च यू कैन से, इट्स लाइक कि थोड़ा प्रोडक्ट डिजाइन करना है आपको, मतलब रिसर्च तो करो थोड़ा प्रोडक्ट पे भी काम करना, तो मैं थोड़ा प्रोडक्ट ओरिएंटेड हूँ, मेरा रिसर्च वाइज ऐसा रहता है कि मैं थोड़ा प्रोडक्ट बनना चाहिए जिससे कि कुछ फायदा मिले लोगों को जो इंडिया में है ही नहीं वो करो, तो मैं थोड़ा अभी सॉफ्टवेयर भी डेवलप कर रहा हूँ इससे रिलेटेड, कि लोगों को बस पैरामीटर डालो अपनी मशीन का और
दे यूज दिस, राइट तो ये सब है। तो हाँ, तो अब इसमें क्या होता है कि आपका डेप्थ ऑफ कट का पैरामीटर होता है आपका, जो क्या बोलते हैं ये स्चैटर। सो इफ वी यूज जेड स्टेज विद हाइयर रेजोल्यूशन, सो वी कैन गो लोअर डेप्थ ऑफ। मान लो कि आप अब 20 माइक्रोन का टूल यूज कर रहे हो, तो हमने एक्चुअली 20 माइक्रोन का टूल यूज किया अपनी मशीन पे। सो 20 माइक्रोन में आप 10 माइक्रोन डेप्थ ऑफ कट तो दे नहीं सकते, तो आपको देना पड़ेगा 0.1 माइक्रोन और 1 माइक्रोन। तो दैट्स व्हाई वी आर यूजिंग जेड स्टेज विद हाई रेजोल्यूशन। ओके सर, आगे मेरा जो नेक्स्ट पॉइंट है सर वो वाइब्रेशन से रिलेटेड है, जो आपने पहले भी मेंशन किया। क्या सॉल्यूशन है सर आपकी मशीन में फॉर आइसोलेशन फ्रॉम एक्सटर्नल वाइब्रेशन? हाउ बिग इज दिस फैक्टर इन योर केस आपकी मशीन में? एंड आपकी मशीन शॉप फ्लोर पे बहुत क्वाइट ऑपरेशन दे, एक्सटर्नल डिस्टरबेंस का इंपैक्ट ना पड़े, इसके लिए क्या सॉल्यूशन है सर उसके अंदर? सो या सो दिस इज द मेन प्रॉब्लम इन एनी शॉप फ्लोर, नॉट फॉर अवर मशीन, एनी कन्वेंशनल मशीन ऑल्सो। सो दे यूज वाइब्रेशन पैड्स, वाइब्रेशन पैड्स एट द लेग्स। ओके, सो एंड दे यूज कंक्रीट, कंक्रीट फाउंडेशन टू रिड्यूस दी वाइब्रेशन। सो कंक्रीट इज ए गुड थिंग टू रिड्यूस द वाइब्रेशन। एंड इन दिस वी आर यूजिंग, वी आर मीन्स वी आर सेइंग दैट we don't want any concrete floor because we are placing our machine on something. So first thing, we are putting our stages, XYZ stages and spindle on the granite. So we have done some analysis also, experimental analysis. So we have hit our machine, means the granite, means at some force, and we have seen that there is no vibration at the tool tip, or you can say spindle tip. मीन नॉट माइन्यूट वाइब्रेशन, 0.1 माइक्रोन का भी नहीं है ऐसा वाइब्रेशन, मतलब वी हैव चेक दिस। तो फर्स्ट थिंग है, अदर अदर थिंग्स वी आर आल्सो कंसीडरिंग टू रिड्यूस द वाइब्रेशन इफ देयर इज समथिंग। सो वी आर यूजिंग वाइब्रेशन आइसोलेशन टेबल। सो दीज आर सम टेबल्स वी यूज, यू कैन से दैट इज कॉल्ड बोर्ड, ब्रेड बोर्ड विच हैज हनीकॉम स्ट्रक्चर। वी यूज वाइब्रेशन आइसोलेशन टेबल्स विच हैज वाइब्रेशन पैड्स, एक्टिव वाइब्रेशन पैड और पासिव वाइब्रेशन पैड्स। सो दैट वी आर यूजिंग टू रिड्यूस द वाइब्रेशन। एंड वी हैव मींस आवर मशीन इज ऑन द फ्लोर, सेम फ्लोर एज इन वर्कशॉप। सो वी यूज अदर मशीन्स आल्सो एंड देयर इज नो वाइब्रेशन ऑन द मशीन। सो दैट इज सो हाईली दैट वी हैव कंफर्टेबल। चेक। ओके एंड सर अबाउट रनिंग कॉस्ट, नो आई एम कमिंग टू रनिंग कॉस्ट रिलेटेड टू योर मशीन। सो व्हाट इज द मैक्सिमम एमआरआर इट ऑफर्स एट वेरी हाई प्रिसीजन एंड व्हाट आर द रनिंग कॉस्ट एसोसिएटेड विद योर मशीन्स? रनिंग कॉस्ट का ऐसा है कि जो एनी कमीन्स एनी मशीन्स, दे आर टू थ्री रनिंग कॉस्ट। फर्स्ट तो आपका रहेगा कि आप मटेरियल टूल क्या यूज, एज कंपेयर टू कन्वेंशनल टूल्स माइक्रो टूल्स आर कॉस्टली, और इफ यू गो फॉर लो डायमीटर दोज आर इवन मोर कॉस्टली। लाइक इफ यू बाई 100 माइक्रोन टूल, इट विल कॉस्ट यू 5,000 to 4,000 rupees अराउंड। एंड द ब्रेकेज इज ऑल्सो, मीन्स इट डिपेंड्स ऑन मटेरियल, बट इट कैन बी फ्रीक्वेंटली। इफ यू यूज टंगस्टन और टाइटेनियम एलॉय एंड यू आर यूजिंग 100 माइक्रोन टूल, इट विल ब्रेक इजली। सो दैट डिपेंड्स ऑन दी योर मटेरियल, फर्स्ट थिंग। सो टूल कॉस्ट इज देयर। देन वी आर यूजिंग वेरी लो पावर स्टेज, तो द पावर ऑफ स्टेजेस मे बी नॉट मोर देन 600 वॉट विद कंट्रोलर अदर थिंग्स। एंड वी आर यूजिंग स्पिंडल विच हैज 1 kW पावर ओनली। सो नॉट इफ यू टेक द कूल मीन्स अदर सिस्टम, सम एसोसिएटेड सिस्टम ऑल्सो, सो 1.2 kW। सो यू कैन से मोर 2 kW इज सफिशियंट फॉर अवर मशीन। सो देर इज मीन्स इन 1 आवर यू विल सी 2 यूनिट, नॉट मोर देन 2 यूनिट इफ यू वर्क ऑन अवर मशीन। एंड सो द मेन कॉस्ट इज टूल एंड इट डिपेंड्स ऑन मेटेरियल। सो दैट इज द थिंग आई थिंक रिलेटेड टू कॉस्ट। एंड द मेटेरियल रिमूवल रेट इज ऑल्सो डिपेंड ऑन मेटेरियल। इफ यू सी, सो आवर यू कैन आई विल टेल यू दी स्पीड ऑफ अवर स्टेजेस। सो अवर स्टेजेस एक्स वाई जेड, मीन्स जेड इज मूव एट हाइयर स्पीड, बट एक्स वाई स्टेजेस कैन मूव अप टू 100 mm/s, मीन्स 6 m/min यू कैन से। सो दिस इज एज कंपेयर टू कन्वेंशनल मशीन। एंड इफ यू यूज दिस 100 mm/s,
And if you use 0.5 mm tool and you are making a slot in soft material, you will get 600 mm cube per minute, which is very high, which is very high material removal rate. So it depends on material. So you cannot say that. Generalize it. That means, yeah. So it depends on depth of cut also, what the depth of cut you are taking. Many many parameters will decide it. Many parameters are there. Professor Mittal, आपकी जो मशीन है प्रसीजन मिलिंग मशीन, इट इज अमंग द फर्स्ट इन इंडियन इंडस्ट्री. ऐसी मशीन पहली बार हम लोग यहाँ पे बना रहे हैं. दैट सिंपली मीन्स सर कि बहुत ज्यादा गैप रहा, बहुत साल तक गैप रहा, वी वर नॉट हैविंग दिस मशीन. आपने पार्शियली इस क्वेश्चन का आंसर कर भी दिया है कि व्हाई दिस काइंड ऑफ मशीन्स आर इन रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन और हम नहीं बनाते इसको, उसका क्या रीजन है. लेकिन सर अब हम लोग बात करते हैं जैसे सेल्फ रिलायंट इंडिया की, आत्मनिर्भर भारत की. अब सिचुएशन वैसी आई है तो अब आप इस सारी चीज को किस तरीके से देखते हैं सर कि आज तक तो हमने नहीं बनाया लेकिन अभी बनना स्टार्ट हुआ है. एंड यू आर ऑल्सो सेइंग दैट आप प्रोडक्ट के ऊपर फोकस करते हैं, दैट मींस कोई भी चीज को इसलिए बनाया जाए कि एंड कस्टमर को उसका बेनिफिट हो जाए सर. एंड कस्टमर, तो अब आप इस सारे सिचुएशन को किस तरह से विजुलाइज करते हैं सर फ्यूचर में. तो मतलब मैं ऑलरेडी आंसर तो दे चुका हूँ कि एक तो प्रॉब्लम थी कि डिमांड नहीं थी तो इसलिए लोगों ने ध्यान नहीं दिया इस पर. ये रियलिटी है क्योंकि आपको मतलब कन्वेंशनल मशीन तो बहुत सारी बनती है, मतलब इतनी सारी कंपनीज हैं कन्वेंशनल मशीन की, ज्योति है आपका, BFW है, AMS है, देयर आर सो मेनी मशीन फॉर कन्वेंशनल मशीन बिकॉज पीपल राइट नाउ नोज द नो हाउ or the knowledge, they have knowledge of these controllers, stages, the structure. But even in means in micro machining, there is अभी भी gap है, know-how के gap है, लोगों को knowledge नहीं है. अगर वो stages भी मतलब जैसे कि अब हम मैं बोलता हूँ कि अगर हमने stages बाहर से खरीदी, ठीक है, हमने stage बना ली, but उसके बाद भी तो हमें knowledge चाहिए ना. तो so इसमें आपका एक research institute का काम रहता है because they perform experiments, so they know कि फॉर विच मटेरियल हाउ मच स्पीड इज सफिशियंट बिकॉज यू डोंट वांट टू ब्रेक द टूल, चैटर कब नहीं होगा. सो रिसर्च इंस्टीट्यूट का एक हाथ है इसमें, बट इंडस्ट्रीज को भी ये समझना पड़ेगा कि नॉलेज इज इम्पोर्टेंट, मतलब एक कॉपी करना इज नॉट इम्पोर्टेंट. मैं सो आई विल टेल यू अबाउट अवर स्टार्टअप जस्ट लिटिल बिट. सो आफ्टर मीन्स इन माई फाइनल ईयर वी हैव स्टार्टेड ए स्टार्टअप, द टेक्निकल स्टार्टअप माइक्रोमैक इनोवेशंस प्राइवेट लिमिटेड. So we are making these machines or some special purpose machines if you sub want. So we have supplied two machines, one for IIT Bhilai and IIT BITS Pilani Hyderabad. So these are two machines or those are in institute only right now because I know that the machining cost is high, the cost of the machine is high, so nobody can means everyone cannot afford it. And maybe in future industry will come and look after us. बट इसमें क्या होता है कि अब लोगों को क्या है कि मतलब आई हैव सीन अदर मशीन्स आल्सो, कुछ लोग बनाते हैं जो कि माइक्रो मशीन के नाम पर बेच रहे हैं. मैं उनको भी बोलता हूं कि हाँ तुम बना रहे हो अच्छी बात है, बट दे डोंट, मतलब आपको ये लगेगा कि दे कॉम्प्रोमाइज विद क्वालिटी. ओके, मतलब मेरा जो टारगेट था बहन, मतलब जब हम आई टी भिलाई को मशीन दे रहे थे तो उससे पहले हमारे पास मशीन तो आई टी बॉम्बे का जो मशीन देखोगे आप वो सिंपल ऐसे रखा हुआ था जिस टेबल पे, वाइब्रेशन आइसोलेशन टेबल पे वी पुट अवर ग्रेनाइट स्ट्रक्चर. मतलब कोई आपको कोई एनक्लोजर कुछ नहीं था उसका, तो मतलब ऐसे सारे कंपोनेंट्स बाहर रखे हुए थे. जब हमें आई टी भिलाई का ऑर्डर मिला तो आई टी भिलाई में एक प्रोफेसर है, प्रोफेसर गंगोपाध्याय, बिकॉज ही हैव वर्क एट अवर मशीन. तो मतलब उन्होंने ड्रिलिंग किया था एट इनकोनल, सो ही वाज वेरी इंप्रेस्ड विद दिस मशीन. तो उन्होंने बोला हमें भी चाहिए, तो ही वाज इन एट दैट टाइम ही वाज इन NIT बट ही वेंट टू IIT भिलाई, ही जॉइन IIT भिलाई. तो तब उन्होंने हमसे वो मशीन का ऑर्डर दिया था IIT भिलाई से, तो हमने वो मशीन उनके लिए बनाई. तो मेरा एक ही टारगेट था, मेरा चाहे रिसर्च में मतलब मेरा PhD का टाइम था तो मुझे लग रहा मैंने 2-3 महीने शायद रिसर्च के अलावा उस मशीन में दिए थे उस टाइम. तो हमने वो मशीन ऐसा बनाया उसको इंडस्ट्रियल क्वालिटी का, मतलब आपको मैं फोटो दिखाऊंगा लास्ट में कि मतलब आप बोलोगे कि मतलब मेरा यही टारगेट था कि मैं क्वालिटी कंप्रोमाइज नहीं करूंगा. आप अगर बोल रहे हो कि मैं इतना पैसा कम दूंगा या ये करूंगा ये ज्यादा है, तो मैं साफ बोलता हूँ आप बाहर से ले आओ, आप 2 करोड़ में लेके आओगे, मैं आपको इतने में दे रहा हूं. तो बट मैं क्वालिटी कंप्रोमाइज नहीं करूंगा, मैंने साफ बोल रखा था उनको. और
आई हैव गिवन, मतलब मुझे ये नहीं था कि मुझे प्रॉफिट लेना है, मतलब मेरा ये टारगेट था कि ये मशीन अच्छी दिखनी चाहिए, और हमने वो मशीन पूरा विद एनक्लोजर, मैंने पूरा डिजाइन किया, मैंने वो पूरा एनक्लोजर बनवाया खुद ने जाके, मतलब मैं खड़ा रहा उस पर, कलर वलर सारे कॉम्बिनेशन वी हैव सेलेक्टेड, मतलब वो उससे हमें अच्छा भी लगा कि मतलब नाउ वी आर केपेबल, वी हैव डन इलेक्ट्रिकल वर्क ऑल्सो, पूरा जो इलेक्ट्रिक वायरिंग वायरिंग होती है हमने भी वो पूरा इंडस्ट्रियल ग्रेड में किया है सारा चीज। तो एक मतलब मैं और भी जो भी कंपनीज हैं और जो भी स्टार्टअप्स हैं जो भी इन चीजों पर काम करते हैं, मैं उन्हीं को ये बोलता हूँ कि आपका एक तो एस्थेटिक लुक ऑफ मशीन इज वेरी इंपॉर्टेंट, और डोंट कंप्रोमाइज विद क्वालिटी। आप पैसा ज्यादा ले लो बट क्वालिटी कम, मतलब पैसा ज्यादा ले लो या फिर आप प्रॉफिट कम कर लो बट क्वालिटी कंप्रोमाइज, मैं ये साफ बोलता हूँ। तो एक ये चीज थी। तो और मे भी मतलब वही है, सबसे बड़ी थी नॉलेज हाउ, लोगों को नॉलेज नहीं थी और नो हाउ का प्रॉब्लम है अभी। मे भी जो अपनी कंपनीज हैं दे आर लुकिंग, और आपका बड़ी कंपनी जो होती है वो मार्केट के हिसाब से प्ले करती हैं कि वो अपना रिसोर्सेज नहीं करती हैं, अगर मार्केट होगा तभी करेंगी, तो ये है। तो हमारा अपना अभी टारगेट है नहीं कि हम 10 मशीन बना दें और फिर रख सकते हैं, तो इफ समवन विल गो ऑर्डर वी विल प्रोवाइड द मशीन, ऐसा है। सो प्रोफेसर मित्तल, आपने मेंशन किया अपने स्टार्टअप का जो मशीन बनाता भी है, और आपने दो मशीन का मेंशन किया कि आपने बेचा भी है उनको, दो बोथ इन एकेडमिक इंस्टीट्यूट्स। तो मेरा क्वेश्चन ये है सर कि आप जो अपनी मशीन अभी बना रहे हैं, तो क्या इसके कोई कंपटीटर भी हैं इंडिया में जो मैन्युफैक्चर करें, या आप ही की कंपनी इसके बारे में सोच रही है? और अगर ऐसा सोच रहे हैं सर आप, तो क्या स्केल अप करने का सोच रहे हैं आप? कितना स्केल लेवल पे आपको लगता है फ्यूचर में बिजनेस को स्केल अप किया जा सकता है? यस, हाँ। सो आई नो सम कंपनीज इन इंडिया, दोज आर मेकिंग मशीन्स इन द नेम ऑफ माइक्रो मशीनिंग, रियली मतलब दिस इज बोलने के लिए माइक्रो मशीन, हाँ वो बोलने के लिए माइक्रो मशीन है, बट मतलब मुझे अच्छा नहीं लगता। मैं ये नहीं बोल रहा कि वो ना करें, पर ठीक है तुम पैसा बढ़ा लो, अगर मतलब आप सोचो 5 लाख में आपको मशीन मिल सकती है माइक्रो मशीन, अच्छा 5 लाख में माइक्रो मशीन मिल रही है आपको, तो मुझे ऐसा लगता है ना कि मतलब दे आर फूलिंग योर्स, मतलब देमसेल्फ और जनता को भी कर रहे हैं। मतलब मैं ये नहीं बोला, थोड़ा सा आप मतलब ऐसा नहीं है कि मेरे कंपटीटर हैं तो मैं उनको बताऊंगा नहीं, मैं तो बोलता हूँ लोगों को, मैंने रियल बता रहा हूँ, मैं लोगों को बोलता हूँ कि तुम कॉपी कर लो मेरी मशीन, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, बिकॉज आफ्टर दैट नॉलेज इज इम्पोर्टेंट दैट आई हैव, मुझे पता है कि आगे क्या करना है वो मुझे पता है, अगर कोई मुझसे पूछेगा कि ये कट करना है तो मैं वो बताऊंगा कैसे करना है, ठीक है। और वी डोंट हैव एनी पेटेंट एक्चुअली ऑफ अवर मशीन, हमने बोला भी सब, मतलब अभी मैं आपको बताता हूँ, मैं बेल्जियम गया था, तो बेल्जियम में एक कंपनी है वो मशीन माइक्रो मशीन बना रही है अभी, स्टार्टअप है, तो मैंने देखा हमारा सेम स्ट्रक्चर उनके पास, और मैं उससे पहले बता रहा हूँ आपके पास किसी के कोई ग्रेनाइट का फुल स्ट्रक्चर नहीं बनाता था, शायद आपने भी नहीं देखा होगा कि ग्रेनाइट का फुल स्ट्रक्चर हमारे मशीन जैसा किसी के पास नहीं था। तो ठीक है, मतलब दे आर डूइंग समथिंग, मतलब थोड़ा सा रिसर्च किया होगा ऑब्वियसली उन्होंने, तो आई एम हैप्पी, ठीक है वो कर रहे हैं, तो हमें भी लगता है कि नहीं हमारा पहले था ऐसा स्ट्रक्चर, इट्स ओके। हाँ, तो इंडिया में कंपटीटर्स हैं बट आई डोंट थिंक कि वो क्वालिटी देते हैं, फर्स्ट थिंग ये है, और आई विल बी वेरी हैप्पी If they work in their this field and they make their machine good, very good, I will be happy. I don't want any competition or I don't think about competition about that. तो है, मतलब मैं जानता भी हूँ, उसे पर्सनली बातें भी होती हैं, और दे वो बोलते भी हैं कि सर हमारी मशीन तो ऐसी है, आपकी मशीन तो बहुत कुछ करती है, तो वो है, तो उसमें ही मैं खुश हो जाता हूँ, that's the thing. और बाहर competitors हैं, जर्मन कंपनी है एक कर्न करके है, और एक आपकी सिंगापुर की कंपनी माइक्रो टूल्स, सो दे मेक वेरी गुड मशीन, और उनका क्वालिटी स्टैंडर्ड इज वेरी गुड, आई नो दैट, और वो मशीन्स भी जनरली इंस्टीट्यूट्स में ही, मतलब आप आई थिंक कंपनीज नहीं खरीद पाती हैं उन मशीन्स इंस्टीट्यूट्स में, और इंस्टीट्यूट्स में होने के बावजूद भी वो फुली यूटिलाइज नहीं हो रही है, बिकॉज दोज आर इंडस्ट्रियल ग्रेड मशीन एंड We are also making industrial grade machine. मैं institute के हिसाब से नहीं सोचता हूँ, really बता रहा हूँ। तो मेरा थोड़ा सा ये है कि हाँ industrial grade होना चाहिए, और अभी हमारी machines में बहुत सारे improvement बाकी भी हैं obviously. तो और मैं थोड़ा सा हमारा ये भी है कि हम थोड़ा और cheaper cost पे उसको कर सकते हैं, तो हम थोड़ा stages बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि stages अपने हों, controller देखना पड़ेगा if someone has India, but
I don't know if someone has means will provide controllers. Mm-hmm. But if we get an India controller, then we will be very happy for that. So ये हमारा है. प्रोफेसर मित्तल, आपने जर्मन इंडस्ट्रीज का नाम लिया, गुड क्वालिटी मशीनों बना रहे हैं, और जब भी क्वालिटी बढ़ाने की ट्राई हम करेंगे नेचुरल है कि उसका कॉस्ट भी बढ़ेगा सर. और इंडिया जैसी कंट्री जो है वो कॉस्ट इफेक्टिव है बहुत, मतलब बहुत ज्यादा कॉस्ट कॉन्शियस है ऐसे इंडस्ट्रीज की बात कर लें या जो भी बात कर लें. और वह भी एक रीजन लगता है सर कि जो लोग बना रहे हैं 5-5 लाख में, उसका भी एक रीजन लगता है कि शायद उनको मार्केट जो अवेलेबल है वो लो कॉस्ट की ही है. तो मेरा जो क्वेश्चन आपसे है सर वो ये कि कंपेयर टू जर्मन कंपनीज एंड ऑल, आपने जो अपना मशीन बना रहे हैं और जो हाई क्वालिटी मशीन, आप क्वालिटी कॉन्शियस हैं, क्वालिटी पे फोकस आप रखना चाहते हैं, तो आप कैसे कॉस्ट फैक्टर को अफोर्ड करेंगे और कैसे आप कॉस्ट पे भी एक कंट्रोल करेंगे उसका? देखो, एक तो सबसे बड़ा है कि देखो हमारे यहाँ एक्चुअल में अगर हम मशीन बनाते हैं तो कॉस्ट ऑलरेडी कम होती है एज कम्पेयर टू जर्मन और अदर मशीन. कॉस्ट मतलब हमारा यू कैन से हाफ ऑफ दोज मशीन होता है कॉस्ट. ठीक है, सेम एक्यूरेसी और विद गुड एक्यूरेसी, मोर देन दोज एक्यूरेसी. और हमारा हाई स्पिंड स्पिंडल भी हम यूज कर रहे हैं, वो तो जनरली आपका और मशीन देखोगे आप 3000 RPM और नॉट मोर देन 40,000 RPM और 50,000 RPM. हमारा मशीन का जो स्पीड है 1,40,000 RPM. We have a spindle which has 1,40,000 spindle speed, RPM speed, and the torque is also very high. और उसमें क्या होता है कि कॉस्ट तो इसकी मतलब कॉस्ट तो देखो अब जो बाहर के कंपोनेंट है उसमें हम कॉस्ट नहीं कम कर सकते, लेकिन अब जैसे हम स्टेज बनाने की सोच रहे हैं तो स्टेज में हम कॉस्ट कम कर सकते हैं अपना. पर स्टेजेस में भी जनरली ये होता है कि अब कंपोनेंट्स तो हमें बाहर से खरीदने पड़ेंगे ऑब्वियसली, क्योंकि लोग नहीं बनाते हैं. अगर कोई इंडिया में बनाने लग जाएगा तो मैं तो बहुत हैप्पी हो जाऊंगा रियल, क्योंकि ड्रास्टिकली कॉस्ट रिड्यूस होता है अगर कोई इंडिया में बनाता है. अगर हमें बाहर से खरीदना पड़ता है तो वो ऑब्वियसली अपने आप ही मतलब हम कुछ कर ही नहीं सकते उसमें. बट अगर हम स्टेज बनाएंगे यहाँ पे तो कॉस्ट कम होगी, और ऑलरेडी हमारी कॉस्ट बहुत कम है एज कम्पेयर टू अदर मशीन विद हाई स्पीड स्पिंडल दैट मच एक्यूरेसी और विद गुड कंट्रोलर्स एंड अदर थिंग्स. तो कॉस्ट तो मतलब ऐसा नहीं है, कॉस्ट एक प्रॉब्लम नहीं है. बट प्रॉब्लम यही है कि अब जैसे कि मैं आपको एक इंसिडेंट बताता हूँ. जब मैं PhD कर रहा था तो उसी टाइम एक राजकोट के एक कंपनी वाले थे, उनको उन्होंने कॉन्टेक्ट किया, आपकी मशीन अच्छी लग रही है हमें तो हमें खरीदनी है. मैंने उनको प्राइस बताया, बोलता कि नहीं इतना तो मैं अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे. पर मैंने कहा अफोर्ड तो मतलब अब माइक्रो मशीने तो आप इतना तो करना पड़ेगा. तो ये है एक प्रॉब्लम आप जो बोल रहे हो कि कॉस्ट है. बट आएंगे लोग, क्योंकि लोगों के पास काम भी नहीं है ना. प्रॉब्लम ये भी है ना, कोई मशीन खरीद के करेगा क्या, ये भी है. अब आप देखो आजकल लोग एडिटिव में मशीन खरीद रहे हैं 2-2 करोड़ की खरीद रहे हैं, क्योंकि काम है एडिटिव का, इसलिए खरीद रहे हैं. तो ये सब है सर. आपको अपनी मशीन में आप ये भी क्लेम करते हैं कि इसमें ये क्रिएट कर सकती है फ्री फॉर्म फीचर विद वेरी हाई प्रिसीजन, तो हमें बताएं सर ये फ्री फॉर्म फीचर होता क्या है? तो फ्री फॉर्म फीचर मतलब जस्ट मैंने आपको बताया, मतलब इफ वी आर मेकिंग स्लॉट, लीनियर स्लॉट और ड्रिल, दैट इज नॉट फ्री फॉर्म. ओके ओके. सो फ्री फॉर्म होगा आप सर्कुलर बना रहे हो कुछ चीज, अच्छा, या फिर आप स्पेयर बना रहे हो, या कोन बना रहे हो, प्रिज्म बना रहे हो, दैट इज कॉल्ड फ्री फॉर्म. So we can make those things. We have made so many things by using means our machine. So I will show you the images in last. There will be some presentation. So you can see I have made micro needles. Micro needles are there. Conical micro needles, prismatic micro needles. This means those micro needles have a lot of application right now. Means not right now, but in future. Micro needles will come in picture for drug delivery, vaccine delivery. In means outside India, people are working a lot in those. मतलब हम उनसे शायद 5 साल पीछे हैं अभी इस चीज में, but I am working. I have this project, so I will make micro needles. And because I made micro needles on this machine, so that's why I am thinking that we can work on further step. If we provide to industries, medical industry like that. So preform is that. ऐसी कोई भी सर स्टेट ऑफ आर्ट रिसर्च अगर आप करते हैं और कुछ बनाते हैं चीज, तो उसमें सर चैलेंजेस बहुत आते हैं,
सो मैं आपसे जानना चाहूंगा कि इसमें कौन कौन से चैलेंजेस आपने फेस किए सर टू मेक दिस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट। दिस एक्चुअली हाँ, यहाँ भी आपको मैं बता देता हूँ कि इसमें मतलब मैं अकेला ही नहीं था। मैं तो एक्चुअली बहुत बाद में आया था इसमें प्रोजेक्ट में, बट इट वाज ऑलरेडी स्टार्टेड बिफोर माय पीएचडी बाय एमटेक स्टूडेंट्स। दे हैव वर्क ऑन ऑल द सॉल्यूशंस, दे हैव डन सो मेनी एंड सेवरल एनालिसिस। सो द फर्स्ट प्रॉब्लम आई हैव टोल्ड यू दैट हाउ टू अवॉइड द ब्रेकेज ऑफ द टूल। सो फॉर दैट वी वर यूजिंग हाई स्पीड स्पिंडल ऑफ 140,000 आरपीएम, एंड आफ्टर दैट इट शुड बी थर्मली स्टेबल। सो ये एक प्रॉब्लम थी जो हमने इसको आइडेंटिफाई किया। अब ठीक है, आइडेंटिफाई तो हम कर लेते हैं, उसके बाद वेंडर भी तो चाहिए होता है ना। वेंडर कहाँ से लाओगे आप बनाने के लिए? तो उसके लिए हमने देखा दो तीन कंपनी इंडिया में तो है ही नहीं। बाहर एक कंपनी थी, आई बैग बनाती है, एक स्पिंडल्स बनाती है, दैट इज प्रोप्राइटरी प्रोडक्ट। और दो हजार एक्चुअली वेरी मीन्स दैट कंपनी इज वेरी गुड, एंड द क्वालिटी का जो मतलब बताया ना मैंने, क्वालिटी को वो कंप्रोमाइज नहीं करते हैं। एंड दैट इज ओनली वन कंपनी विच इज गिविंग 140,000 आरपीएम स्पिंडल विद हाई टॉर्क एंड विद थर्मल स्टेबिलिटी, हाई थर्मल स्टेबिलिटी। सेकेंड इज द स्टेजेस। सो वी सेलेक्टेड दीज स्टेजेस एंड वी फाउंड वन वेंडर विच वो कैन प्रोवाइड दीज स्टेजेस विद दैट मच एक्यूरेसी। थर्ड वन इज दैट स्ट्रक्चर। सो फॉर दैट मीन्स दे आर डिफरेंट कन्फिग्रेशन फॉर स्ट्रक्चर। ओके, सो वाट वी शुड यूज फॉर अवर स्ट्रक्चर, सो देर विल बी नो वाइब्रेशन ड्यूरिंग द मशीनिंग और आफ्टर बिफोर द मशीनिंग, और मीन्स देर विल शुड बी नो वाइब्रेशन। सो फॉर दैट वी हैव डन सो मेनी एनालिसिस, मॉडल एनालिसिस, वी हैव डन डायनेमिक एनालिसिस, वी हैव डन इम्पैक्ट एनालिसिस ऑल्सो, वी हैव डन फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स, वी ड्रॉ वी मेजर वी डन एक्सपेरिमेंटल एनालिसिस टू गेट द फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स फंक्शंस, टू गेट द नेचुरल फ्रीक्वेंसीज ऑफ द सिस्टम। एंड आफ्टर दैट वी फाउंड दैट देर इज वन स्ट्रक्चर, वन कॉन्फिगरेशन विच इज बेस्ट फॉर अस, सो दैट वी हैव सेलेक्टेड। आफ्टर दैट मीन्स दे आर लॉट ऑफ कंपोनेंट्स, स्टेजेस आर देयर, दोज आर अनकपल्ड, वी कपल्ड, देयर विल बी सम एरर्स। सो वी यूज कोऑर्डिनेट मेजरिंग सिस्टम दैट मशीन टू अलाइन ऑल द स्टेजेस, एंड दैट इज कॉल्ड एरर वेस्टिंग। सो वी डिड एरर वेस्टिंग एंड दे आर अदर थिंग्स ऑल्सो, एंड आफ्टर दैट वी गॉट दिस मशीन। एंड अदर देन दैट टू गेट द मीन्स टू मेक दिस कॉमर्शियल प्रोडक्ट, I means me and there is one PhD student also. Now he is graduated. Sachin Alia, he has worked a lot on those factors. By means there are collective efforts of lab students सो आपने and सर your जो faculties स्टेजेस के also. बारे में मेंशन किया, आई थिंक मोर और लेस द सिमिलर काइंड ऑफ स्टेजेस आर रिक्वायर्ड फॉर एनी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट। अगर कोई भी बनाना होता है तो स्टेजेस मोर और लेस सेम ही रहती हैं सर। Yes. ओके प्रोफेसर मित्तल, आपने ये प्रोडक्ट डेवलप किया है एट मशीन टूल्स लैब आईआईटी मुंबई। सो कैन यू प्लीज टेल अस अबाउट दिस मशीन टूल लैब आल्सो ऑफ आईआईटी मुंबई। ओके या सो आई एम मींस आई एम एसोसिएटेड विद दिस लैब सिंस 2009, यू कैन से मींस व्हेन आई स्टार्टेड माय प्रोजेक्ट इन 2009। सो मींस आई वाज फॉर्चुनेट एट दैट टाइम, सो आई वाज इन दैट लैब अंडर प्रोफेसर रमेश सिंह। सो आई गॉट इन दिस मींस आई एंटर्ड इन रिसर्च फील्ड, एंड आफ्टर दैट आई वेंट फॉर जॉब, देन कमिंग बैक टू आईआईटी फ्रॉम 2014 टू 19। सो अराउंड यू कैन से 6 to 7 years आई एम अटैच टू मशीन टूल्स लैब। सो मशीन टूल्स लैब जनरली इट इज एक्चुअली प्रीवियसली इट वॉज ए लैब फॉर स्टूडेंट्स, ग्रेजुएट स्टूडेंट्स। सो वी परफॉर्म एक्सपेरिमेंट्स, मीन्स वी वर द टीएज ऑफ दिस लैब एंड वी परफॉर्म एक्सपेरिमेंट्स और स्टूडेंट विल परफॉर्म एक्सपेरिमेंट्स एंड मीन्स देयर एज देयर कोर्स लैब्स। ओके, बट आफ्टर दैट मीन्स देयर लॉट ऑफ रिनोवेशन हैज बीन डन इन स्लैब, मीन्स आफ्टर माई अंडर ग्रेजुएट यू कैन से टू डुअल डिग्री, एंड पूरा एनवायरमेंट चेंज कर दिया उधर सर ने ना थोड़ा सा, मतलब उसमें मशीन सारी मशीन जो पुरानी मशीन थी हटा के सारी हटा दी, नई मशीन आ गई थी बहुत सारी। सो इन दिस लैब वी हैव
almost every kind of machine, you can say CNC milling, CNC turning. We have EDM, wire EDM, die sink EDM. We have 2-3 EDMs there, wire EDMs. We have 5-axis machine. We have our micro machining center. We have laser machining setup, laser machining setup. So previously it was 200 watt fiber laser. Now we have 600 watt, which can give the power of 6 kilowatt in pulse. We have robots in our lab. We have 5-axis laser machine also. Other than that, we have a lot of sensors. Sensors means like metrology. So this lab, we conducted metrology experiments also. So we have different kind of microscopes. There is one Helicona, which is very costly, around 1.5 crores machine. Helicona microscope, we have interferometers. We have indenter, nano indenter for hardness measurement. Then we have dynamometers, different kind of dynamometers, laser displacement sensors, vibrometer of 50 lakh or 30 lakh. So we have all kind of sensors. Means if you compare with world class facility in lab, any lab, so we are at par or more than that in the resources. Means I have not seen such this kind of lab in means I have gone through means I have been to different universities during my conference visits, but I have not seen this kind of facility. And this is open for all. This is the beauty of this lab. Anyone can work on simple machines like lathe milling and anytime. It's not like you cannot come. There will be some technician. There should be some technician. But you can work at night also. It's open for 24 hours. Actually, I made that website of lab. So we have one form. You just fill the form, put your requirement. You will get answer in 2-3 days. So that is the thing I can say about this lab. So you will get means in my time, I think I have also worked with, 100 to 150 other institute persons or for their work. I have done a lot of work other than my research. Okay. अच्छा प्रोफेसर मित्तल, हम वैसे तो एंड में पहुंच गए हैं और आपने कुछ डायग्राम्स फोटोग्राफ्स बताया था, आप दिखाएंगे। आई रिक्वेस्ट यू फॉर दैट आल्सो, बट बिफोर दैट सर, आपका एक्सपोजर रहा है अलग अलग यूनिवर्सिटीज का, आईआईटी बॉम्बे, आईआईएससी बेंगलोर, नाउ यू आर इन आईआईटी गुवाहाटी, और बहुत ये रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट्स हैं हमारी कंट्री के। मैं आपसे जानना चाहूंगा आईआईटी गुवाहाटी के कैंपस के बारे में। मैंने सुना है बहुत सुंदर कैंपस है सर, आईआईटी गुवाहाटी। बहुत ब्यूटीफुल है। ओके, ब्यूटीफुल। ओके, मतलब इन इंडिया, मतलब आई डोंट नो कि बाहर का, बट इंडिया में तो सबसे ब्यूटीफुल आईआईटी गुवाहाटी। ओके, मतलब मैंने भी पहली बार यहीं आके देखा, आई मतलब कभी आया नहीं था, बट हाँ सबसे ब्यूटीफुल कैंपस आईआईटी गुवाहाटी का ही है। आप खुद ये तो मैं आप खुद भरतपुर से हैं, पाकिस्तान से हैं, तो बहुत से ऐसे स्टूडेंट है जब उसकी एडमिशन होता है, जैसे साउथ इंडिया के हैं, हमारा कंट्री बहुत बड़ा कंट्री है सर, जम्मू कश्मीर से लोग हैं, राजस्थान से लोग हैं, तमिलनाडु से लोग हैं, तो ही मैसेज फ्रॉम योर साइड, अगर उसको आईआईटी गुवाहाटी में जाने का अपॉर्चुनिटी मिलता है तो आपका क्या एडवाइस रहेगा, कैसा है कैंपस और वहां पे रहना खाना पीना सारा, उसके बारे में कुछ बताएं सर। नहीं देखो, अभी ऐसा नहीं है कि पहले जो ज्यादा लोग सोचते हैं कि नॉर्थ ईस्ट में रोटी नहीं मिलेंगी या फिर वैसा नहीं मिलेगा, सब मिलता है, एवरीथिंग इज अवेलेबल हियर और एनवायरमेंट इज फ्रेंडली, अनलेस यू डोंट डू समथिंग। ओके, एनवायरमेंट इज फ्रेंडली और अभी बहुत लोग हैं, मतलब आई नो सो मेनी स्टूडेंट्स दोज आर नॉट फ्रॉम गुवाहाटी और असम। अभी मतलब कोई इश्यू नहीं है और लोगों को आना चाहिए, और घर से दूर जाओगे तभी होता है, पास में रहोगे तो उतना डेवलपमेंट भी नहीं होता, मेच्योरिटी डेवलपमेंट। सो यू विल नो द पर्संस ऑफ नॉर्थ ईस्ट, सो आई एम हैप्पी हियर। सो मे बी देयर आर सम प्रॉब्लम, बट यू हैव टू मींस प्रॉब्लम्स आर एवरीवेयर। Yes, so if you go everywhere, problems are very, but it's not like that. You will get means hostel facility, very good hostel facilities here. You will get food facility here. Matlab 24 into 7 hours they have food court or everything is here. I don't think kuch problem hai yahan pe.
मुझे नहीं लगता। अच्छा है ठीक। प्रोफेसर मित्तल आप कुछ डायग्राम्स फोटोग्राफ्स दिखाने वाले थे, तो कैन यू हाँ शेयर मैं कम से आपको कम। एक यस So this is the actually presentation we saw, we have shown this in IIT R&D fair actually. So I will show you the images. Sorry. So yeah, I have talked about this. So there is no. So these are the means I am showing the challenges. Okay. So these are the challenges we have faced, that stiffness, accuracy, mechanics of micro scale. This is a actually research kind of thing, so I am working on that. And yeah, so this is the design approach. We have done all kind of analysis in this one. So this is our, you can say, CAD model of our machine. So the machine actually look like inside the enclosure. So previously in IIT Bombay we had this kind of machine. It's open. So we have analyzed 3-4 configurations. So there are different configurations, and we have found this configuration is best for our machine. There is no vibration. We have done some FRF analysis, deformation analysis, and other things. Okay. So this is actually dynamics of the machine that I am telling about the chatter. So these are the actually stability loop diagrams. So you will see the chatter. So this is not the means in industries I see that people, what they are doing, they are reducing depth of cut and speed, and they will say that chatter is not there right now. But we can increase the speed and we can increase the depth of cut, and we don't have any chatter in our case. So that is some mathematical modeling is required. I am working on some software for that also. So this is actually our machine previously. So yeah. So this is actually 400 micron tool, 0.4 mm. This is titanium alloy, and we are making a slot. So you can see very minute chip. And your tool is moving with this. So this is actually, so these are the, you can say, features of our machine. Travel in Z stage, XY stages, accuracy 0.3 micron, 1 micron. So maximum speed, the Z stage can go up to 200 mm per second. And 100 mm per second XY stages. These are the load conditions. Spindle speed 140,000 RPM, and torque of spindle is 4.3 newton centimeter. So this torque is sufficient for milling application and also drilling application. Micro, only in micro range. So if the torque is higher, your spindle will stop. So that's why we have considered this. So we have the this company has also means there are other spindles also which runs on air bearings. Other you can say air bearings and hydraulics, I think air bearings, they run up to 5 lakh RPM, but torque will be less. So that's why we choose electric spindle. So this is electric motor spindle, and we are also means Professor Ramesh Singh also working with one professor from electrical department. They are working on a spindle, and they have achieved 1 lakh RPM right now. So there are some issues, so they will see. So we are thinking that if we make a spindle of 1 lakh RPM, then it will be good. So that is also in process. So this is our machine. Wonderful. So that machine we have supplied to IIT Bhilai, and this machine we have supplied to BITS Planning. So there is some difference. So this has accuracy of 1 micron, and this has accuracy of 2 micron. So the cost is also lower. So they want a low cost machine. So we provide this solution to them. Other than that, everything is same. Other than stages, we have given all things as same. And I don't know if some videos there. Okay, so this is the machine. If you see, Yes, you can see that. so this is the machine we open. So it opens like that. Okay. This is So 1 I will show micron you. accuracy, sir.
This is actually 2 micrometers. 2 micrometers. 1 micron accuracy was that. Okay. This machine, blue one. Okay. So we have in our lab. So actually we are working on enclosure. We made the enclosure in, I think, 1 month back. Okay. So that's why we have not put that thing. So but this in entire Belai, we have given this. This entire fabrication was done in the labs only, sir? No. Outer enclosure fabrication was done outside. Okay. Was done outside. It's like we have means, yeah, we cannot do anything. Okay. We can do, but it will take time. We have experts outside and they can, yes. We will give employment also to them. Okay. So there is those. Mm-hmm. Yeah, so these are the micro components we have fabricated. Mm-hmm. So this is actually a micro scale optical core on jewelry. So this is a silver ring, which has 2 mm length. So this is 2 mm wide. So this work, actually this is patented. So this is a optical core, micro scale optical core made on this. So we have generated these codes and we have actually, we have some algorithm to read these codes. So I have made a Android app for this also. So we can use our mobile application, mobile means mobile, mobile phone camera, and we scan this code and you will get a message. Means if someone is gifting you some kind of ring, so personalized message you can see by reading this code. So this is actually one project given by a diamond company. So we made this and this is patented actually. And the size of this hole is 50 micron. 50 micron means less than of your hair. And this is one jewelry pattern made on brass, not some jewelry, but brass. This is a micro gear on BMG. BMG is very hard material. It has hardness in gigapascal. And we used 100 micron tool. And when we were showing our means in IIT R&D fair, so someone told me that you can make plastic gear by using this mold. I don't know that the application at that time, but someone told me that you can use some means you can make so many micro gears of plastic by this. So it's good application. So this is the thing we can do. We don't know, but we can do so many things. So this work is done for TIFR, Tata Institute of Fundamental Research. So they want a lithography mask. So MEMS they use lithography lithography technique to make small components, but for that also they requires the mask. So we are making this mask. We made so many masks to them. So this is actually 60 micron bridge, and the thickness of seat is 50 micron. So if you machine 50 micron seat, it will break after some time. So I did some fixturing or something. So I made this. This is also a mask. So here you can see this part is 50 micron, that cut. But between these six legs, there is a part of copper. It is 100 micron wide, only 100 micron. So what they are facing, what problem they are facing this problem that if they cut or remove this material, it break every time. So then they come to us, I made this to them and they are very happy. After that, I got, I think 7 or 8 times I made these. Okay. This is a spiral channel made by flat end mill. This is a surface texture made by 200 micron ball end mill. So this surface texture is also important. You have heard of hydrophobicity of the surface. So friction will reduce and other things will reduce. So one of my you can say friend is working. They are making texture on the tool, and they are reducing the friction the tool during the turning by making these textures. This is called repair restoration. So we have laser machine here in our lab. So we made this you can say 3D printed deposited this square. But problem is that in 3D means in every 3D printing process, post processing is the problem. You make the product,
but after that surface roughness will not be good, so there be so much post processing is required. So I tried on one product, so I did micro machining, so we are able to do that. So there are some porosity, but we are able to do that, so we can use this machine for post micro machining applications and biomedical applications. So right now I am working on this micro needles mold. So there are two company in the world, they make mold of these micro needles. In India, nobody is there. So, and they also don't provide metal mold. They will provide you the female male mold of this. After that, you use your polymers and then make the mold. So I am working on that so that we can, you can say, mass production of needles. We can do mass production of the needles. So I have one project, so I will start that. So I have made these conical needles molds and these prismatic needles also. These are the micro holes. So we have made holes up to 20 micron in titanium sheet. So means the hair size is 80 micron. So we have also means in R&D fair we have shown, we have written name on here, IITB. Okay. So we can do that. So this is the, you can say, capability of our machine. Wonderful. So this is our you can say our startup portfolio. Okay. So this is actually this machine, laser vent cleaning system, we have provided, supplied and installed at Seat Tires. So this is a consultancy project and it is patented also. So what is the main thing in that? So when Seat Tires means any tire company makes tires, so they use molds. Okay. So in molds, after some time, means in each mold they have small holes so that hot air will remove during the process. But after some time these holes will clog. After a cycle means after some time means you can produce 1,000 tires and it will clog. So they were using hand means manually drilling method or the hole size is around 600 or 500 micron. And it happens one time to the Seat Tires that drill broke in one hole and it remains in your mold. Okay. And they produce so many tires and it goes to OEM. OEM checked in their quality testing and they found a needle, that drill. And they returned back all lot related to that. So then they come to us, give some solution. So to remove that rubber, we are using laser. So we are firing laser at that hole. And the laser will ablate or vaporize that rubber. And there will be no damage to mold. And there will be no manual thing. So that is the thing. So we have supplied this and we have patented this thing. Also, this is a laser deposition system, or you can say 3D printing system. We have robot also. We have 5-axis. So this is the thing we have. So I have worked with different companies. Currently, we are working, means our company also working with ISRO. So we are making terahertz component for them. So they require roughness of less than 100 nanometer. So we did some testing and we got roughness of 50 nanometer during micro machining. And that is the thing. So now I can tell you about the machining, that micro machining center. So currently the machining cost is very high. So people are hesitant to buy the machine. Okay, because the demand is low. People are making prototype. If a startup is there, so a startup is making prototype right now. They don't want mass production right now, mass components in mass quantity. But from our company, I am thinking that right now we can grow in you can say services if we give micro machining services. So we are providing micro machining services, and because the quantity is very less, and
if we get 1000 quantity, I also refused ke we cannot do that. But so that is also even thing. So now we are thinking that services is good. If we want, if someone want machine, so we take order and we make the machine. That is the thing currently. Wonderful. So yeah, I will. I think that is wonderful. Thank you, Samitha. That is all you have shown is speaking of itself, the kind of quality you are producing. So it was wonderful session, Professor Mittal. Ab last question mera aapse jo hai sir, wo again majority of the viewers on my channel are students. They aspire to work under professors like you. Unko us field mein kaam karna hota hai. To mera aapse question ye hai sir ki aap apne prospective students mein क्या देखते हैं जब आप उनको अपने अंडर मेंटरशिप में लेते हैं. सो व्हाट यू सी इन देम. तो मेरा जो क्राइटेरिया रहता है, मैं पर्सनली अपना बता रहा हूँ कि आई डोंट, मतलब ऐसा नहीं कि मुझे बहुत ज्यादा ब्राइट स्टूडेंट चाहिए, बिकॉज सबका इंटेलेक्चुअल लेवल अलग अलग होता है. आई जस्ट वांट फ्रॉम स्टूडेंट्स, फॉर मीन्स एनी स्टूडेंट्स, कि एक एप्टीट्यूड होना चाहिए. एप्टीट्यूड इज इम्पोर्टेंट के यू कैन, इफ आई गिव सम प्रॉब्लम एंड यू सॉल्व बाय यूजिंग सम, और यू कैन चेक समवेयर एंड यू यूज योर एप्टीट्यूड. एंड सेकेंड थिंग इज एटीट्यूड, कि अगर मैंने कोई काम दिया, या मतलब मैं अपना नहीं बोल रहा, मतलब ठीक है कोई भी, मतलब ये तो एटीट्यूड तो होना ही चाहिए. अगर कोई काम दे रहा है तो करना है. अगर तुम ना बोलोगे पहले बार में कि सर ये तो नहीं होगा, तो दैट इज नॉट द एटीट्यूड. मैं ये बोल सकता हूँ कि रिजल्ट ना आए बट मेहनत करो, ट्राई तो करना है, ट्राई करना, और होता सब कुछ है, और जो नहीं होता है तो वो फैकल्टी भी अपने आप बता देगा क्या. लर्निंग तो होता है सर, रिजल्ट आए ना आए, रिजल्ट लर्निंग तो है. तो मैं यही मानता हूँ कि एटीट्यूड होना चाहिए और एप्टीट्यूड होना चाहिए. बिल्कुल सही सर. मतलब मैं अपने स्टूडेंट से ज्यादा, मतलब ऐसा एक्सपेक्ट, मैं इवन आई वॉज ऑल्सो ए रेगुलर स्टूडेंट, मतलब ऐसा नहीं था कि बहुत एवरेज स्टूडेंट था, इतना सीपीआई भी नहीं थी. So, लेकिन ठीक है, मैं आई वॉज विद प्रोफेसर रमेश सिंह, तो आई वॉज वर्किंग इन सम मॉडलिंग. तो ऐसा होता था कि मुझे रात में भी सपने आते थे कोर्स के, तो ऐसा नहीं है. तो ही सपोर्टेड मी, अरे तुम काम कर रहे हो ना, दैट इज इम्पोर्टेंट, यू विल सी होगा, कुछ ना कुछ होगा. तो दैट मीन आई एम इंस्पायर्ड फ्रॉम. सो आई ऑल्सो वॉन्ट दिस थिंग फ्रॉम ए स्टूडेंट ऑल्सो, कि काम करो, वही फल की इच्छा मत करो, रिजल्ट आएगा आएगा, बट समथिंग विल कम. वो नहीं आएगा जो तुम चाह रहे हो, बट कुछ और आएगा. तो वो एटीट्यूड होना चाहिए, मेन थिंग है एटीट्यूड, और एप्टीट्यूड तो इंपॉर्टेंट है ही. प्रोफेसर मित्तल, ये तो हमारा पहला R&D फेयर हुआ दिल्ली में, ये बहुत सक्सेसफुल रहा, हमने भी इसमें पेनिट्रेशन किया देखा सर. यस, तो ये बहुत अच्छी एक इनिशिएटिव थी सर, बहुत स्टेक होल्डर्स थे इसमें, इंडस्ट्रीज थी, एकेडमिया था, स्टूडेंट्स थे, बहुत लोगों ने इसमें सीखा. हम चाहते हैं कि ये चीजें हों, ऐसी हों, तो एनी आइडिया कि ये सर एनुअल फेयर होने वाला है या कैसे देखते हैं आप इस सारे को? मतलब मुझे जो आइडिया है कि ये होने वाला है एनुअली, आई थिंक, और मे बी नॉट एनुअली बट हाँ इन 2 years. तो इस टाइम जो था वो रेस्पॉन्सिबिलिटी वाज ऑफ IIT बॉम्बे एक्चुअली. Okay. So all things were done by IIT Bombay and it is inaugurated in IIT Delhi. Okay. जो भी और अरेंजमेंट थे वो IIT Delhi के थे, लेकिन अब आप बोलोगे कि IIT Bombay और Delhi was involved. Okay. So I think some other IIT will also take initiative. And this is it will be there. और होना भी चाहिए, because आप, मैंने भी बहुत सारी नई चीजें देखी. मतलब लोग इलेक्ट्रिकल व्हीकल में कितने क्या क्या काम कर रहे हैं लोग, लोग आपका बायो में क्या क्या काम कर रहे हैं, लोग माइक्रोस्कोप बना रहे हैं. मतलब मुझे, मैं बहुत हैप्पी हुआ वहां देख देख के बहुत सारी चीज. मतलब तो मैं अपना तो फिर भी ये बोल सकता हूँ कि मैं आई वॉज ऑलरेडी इन टच विद सो मेनी, और बट बहुत से लोगों को नहीं पता. सही है सर. तो ये चीजें जरूरी है इसके लिए, और दिल्ली इज द दिल्ली एक्चुअली गुड लोकेशन फॉर दैट. सारी IITs इंडस्ट्रीज हैं आसपास हैं, IITs भी सब आ जाते हैं, और थोड़ा पुश भी मिल जाता है, गवर्नमेंट पुश भी मिल जाता है, और मे भी देखते हैं क्या होता है नेक्स्ट टाइम. बट हाँ चलो, इट वाज वंडरफुल प्रोफेसर मित्तल.
आपके साथ बात करके बहुत अच्छा लगा सर, और ये एक मैराथन सेशन था हमारा, थैंक यू। मोर देन 1.5 आवर, हाँ और इसमें आपने बहुत हाँ इलेबोरेटली बहुत डिटेल में आपने बताया सर, एंड आई एम वेरी श्योर इसका थैंक सर यू, बेनिफिट होगा, जो इसको सुनाएंगे बच्चे उनको इसका काफी बेनिफिट होगा। तो अगेन थैंक्स अ थैंक लॉट यू, सर, एंड ऑल द बेस्ट फॉर योर फ्यूचर एंडेवर सर। या थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू डॉक्टर विजेंद्र सिंह, थैंक यू।